हेलो नमस्ते प्रणाम दोस्तों, मैं कुमार किरण फैमिली आप लोगों का स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे वल्केनो बनाया हूँ। तो देखिए यहाँ पर कंकड़ लगा दिया हूँ बालू का, और यहाँ पर फूल लगा दिया हूँ देखिए। और यहाँ पर पेड़ पौधे क्राफ्ट करके बनाया हूँ, और यहाँ पर इसका जो नीचे वाला हिस्सा है ना वो कलर कर दिया हूँ। देखिए दोस्तों, दोनों तरफ से बनाया हूँ। देखिए मेरा कितना सुंदर से ये वल्केनो कितनी मेहनत से बनाया है। 2 दिन का टाइम लगा इसको बनाने में। देखिए दोस्तों, मैंने अभी कुछ देर पहले बताया था कि मैंने वल्केनो बनाया था, तो आप लोग तो देख चुके होंगे। अब देखिए फोटोसिंथेसिस, यहाँ पर इसका नाम भी लिखा हुआ है, और यहाँ पे बादल हैं, और यहाँ पर सन है। सन से हम लोगों को लाइट एनर्जी प्राप्त होती है। फ्लावर को लोग ग्लूकोज प्राप्त करती है, ये कार्बन डाइऑक्साइड लेती है, तो ये ऑक्सीजन छोड़ती है। इसको चाहिए वाटर और मिनरल्स। देखिए दोस्तों कितना अच्छा बनाया है। तो दोस्तों, मैं ये प्रोजेक्ट स्कूल के लिए बनाया था। इसी प्रोजेक्ट पर मैंने वीडियो भी बना दिया। इसको बनाने में 3 दिन का मेहनत लगा, पूरा 3 दिन का। इस वीडियो पर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा प्लीज़ दोस्तों।